अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फ़ज़ल अमीन ऑटो में। और हमारे पास गाड़ी मौजूद है 98 कोरोला टोयोटा। और पेट्रोल की खपत काफ़ी ज़्यादा है, सीएनजी में जा नहीं रहा और पेट्रोल में जो है मिस फायर है ख़र्च के अलावा, तो काफ़ी ज़्यादा खपत है इसकी। और इनलेट मैनिफोल्ड फुल सेटिंग इसकी कराएंगे। और ये आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन, ये जो इनलेट मैनिफोल्ड है इसमें ये गंदगी का हाल आप देखें। तो कस्टमर ने हाल ही में ये गाड़ी ख़रीदी है और उसने ट्यूनिंग कराई नहीं, लेकिन उसने ये कंप्लेन किया कि भाई ख़र्च काफ़ी ज़्यादा है इसका, पेट्रोल की खपत, ईंधन की खपत काफ़ी ज़्यादा है। तो ये आप देख सकते हैं इनलेट मैनिफोल्ड, इसको खोला हुआ इसका जो ऊपर वाला पार्ट है। और ये गंदगी मेल आप देख सकते हैं, काफ़ी अरसे से किसी ने इसमें काम किया हुआ नहीं है, तभी जो है पेट्रोल का इशू आ रहा है, मिस फायर का भी इशू है और ईंधन की खपत भी काफ़ी ज़्यादा है। तो ये आप देख सकते हैं कचरा, मट्टी धूल वगैरह कितनी जमी हुई है। और इसका नुकसान क्या है, फिर यही मट्टी धूल जो है ना, जो इंटेक वाल्व हैं और एग्जॉस्ट वाल्व हैं हेड के अंदर, उसमें जाके ना उसका बेड़ा गर्क करता है और ऑयल को भी गंदा करता है। तो स्पेशली एयर फ़िल्टर पे ध्यान देना चाहिए, टाइम टू टाइम क्लीन करना चाहिए। अगर काफ़ी डस्टी हो जाए, चोक हो जाए तो उसे रिप्लेस करना चाहिए। और ये थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन आप देख लें एक नज़र, इसको क्लीन करेंगे अच्छे से, फ्यूल इंजेक्टर जितनी भी चीज़ें हैं, फिर आखिर में जो है इग्निशन टाइमिंग जो उसको बराबर करेंगे टाइमिंग गन से, जो स्टेथोस्कोपिक टाइमिंग गन होता है। तो ये थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन आप देख सकते हैं, कितनी गंदगी जमी हुई है इसके अंदर और काफ़ी कचरा है। ये कचरा फिर ऑयल के साथ मिक्स होकर उसका भी बेड़ा गर्क करता है और इंजन का बेड़ा तो पहले से ही गर्क हो जाता है। तो टाइम टू टाइम इस पर ध्यान देना चाहिए ट्यूनिंग पे। काफ़ी अरसे से इसमें किसी ने काम किया हुआ नहीं है, तभी ये हाल है। तो अभी इसको क्लीन करेंगे अच्छे से। और फ्यूल पंप की कंडीशन अभी खोल के ना उसको भी साफ़ करेंगे, क्लीन करेंगे। जो स्ट्रेनर लगा होता है और फ्यूल फ़िल्टर लगा होता है उसकी भी एक नज़र देखेंगे उसको ज़रूर, ताकि सप्लाई पूरी मिले फ्यूल इंजेक्टर को। और स्पार्क प्लग, ये आप हालत देख सकते हैं इसकी, क्योंकि खपत काफ़ी ज़्यादा है, हद से ज़्यादा, नॉर्मल से ज़्यादा जो है वो जा रहा है पेट्रोल कंबसन चैम्बर में। और साइलेंसर पे ब्लैक स्मोक। ये थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन आप देख सकते हैं। तो इसको क्लीन करेंगे, काफ़ी अरसे से हुआ नहीं, इस पे ध्यान देना चाहिए टाइम टू टाइम। अभी इसको क्लीन कर रहे हैं पेट्रोल के ज़रिए से, बिल्कुल साफ़ करके। ये आप देख सकते हैं इनलेट मैनिफोल्ड बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गया, चमक रहा है। और ये थ्रॉटल बॉडी की कंडीशन, इसको भी क्लीन किया अच्छे से। ये देखें पहले कितना गंदा था, काला था, तो बराबर हो गया। अभी इसकी एडजस्टमेंट कराएंगे और स्टेथोस्कोपिक जो टाइमिंग लाइट होता है उसके ज़रिए अभी इसकी वो करा रहे हैं, इग्निशन टाइमिंग को सेट कर रहे हैं। फ्लाईव्हील जो डैम्पर पुली है जो फ्रंट में लगा होता है क्रिंक शाफ्ट के ऊपर, तो ये आप देख सकते हैं, उसको बराबर करें। उसकी डिग्री 10 डिग्री होना चाहिए इसका पेट्रोल का। और सीएनजी की भी एडजस्टमेंट कराएंगे, वो भी ज़रूरी है ताकि दोनों में परफेक्ट हो गाड़ी। और ऑटो से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर जो है लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ, ताकि और इससे अच्छी वीडियो हम ला सकें आपके लिए। बिल्कुल फिट हो गया, बिल्कुल फिट फाट, कोई इशू नहीं। जो मेजर इशू था वो काफ़ी अर्से से फुल ट्यूनिंग इसकी हुई नहीं थी, तो अभी सीएनजी की एडजस्टमेंट करा रहे हैं उसको बराबर करके। लाइक करें, सब्सक्राइब करें।